औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं टीचर गुलाम नबी मीर, गवर्नमेंट एसएससी प्राइमरी स्कूल छपरा। आज मैं फर्स्ट वालों और सेकंड वालों को वर्ड्स पढ़ाऊँगा। ठीक है, कुछ वर्ड्स यहाँ दिए गए, उनका नाम पढ़ाऊँगा। ठीक है बच्चों, तो हम अब शुरू करेंगे। ईगल, ईगल, ईगल। पिजन, पिजन, pigeon, मैना, मैना, मैना। parrot, parrot, parrot। sparrow, sparrow, sparrow। बडगिरिगारी, बडगिरिगर, बडगिरिगर, बडगिरिगर। कोयल, कोयल, कोयल। vulture, vulture, vulture। woodpecker, woodpecker, woodpecker। ostrich, ostrich, ostrich। owl, owl, owl। crow, crow, crow। swan, swan, swan। pigeon, pigeon, pigeon। peacock, peacock, peacock। एक बार हम फिर पढ़ेंगे। ईगल, पिजन, मैना, पैरट, स्पैरो, बडगिरिगर, कोयल, वल्चर, वुडपीकर, ओस्ट्रिच, आउल, क्रो, सावन, पिंजन, पीकॉक। टाइटल बच्चों, ईगल गई गांठ। क्या गई? गांठ। पिजन गो कोतर। क्या गो? कोतर। मैना गई हर। क्या गई? हर। पैरट गो शोग। क्या गो? शोग। स्पैरो गई सर। क्या गई बच्चों? सर। बुडगिरिगर यह गोब्रो निमन शोगन हुंद अख किस्म। कोयल गोब्रो, यह कोयल। वोलचल गो ग्रेद। किस गो? ग्रेद। वुड पीकर गो कुल टठुल। वुड पीकर क्या गो? कुल टठुल। ओस्ट्रिच, ओस्ट्रिच मिश गोब्रो गर्दन जंग जेश, गर्दन नमिस तीर वीर कहें। अवल गो उल्लू, रात मोगल यस वनो। क्रो गो काव। सवन गो अंज। क्या गो सवन? अंज। पिजन, पिजन। ये गो पीकॉक। पीकॉक गो टाइटल बच्चों मोर। शाबाश। ईगल, पिजन, मैना, मैना, पैरट, स्पैरो, बडगिरी, बडगिरिगर, कोयल, वल्चर, वुडपीकर, ओस्ट्रिच, owl, क्रो, सवन, पिजन, पीकॉक, पीकॉक। टाइटल बच्चों यम बर्ड्स। बर्ड्स गए परिंदा यम हवास में हेकन वड़ित ते, यमन पख छ आसान। टाइटल बच्चों आज पर युतुई, सुबह पर ब्रोकन नौ सबक। तो तुम भी खुदा सवाल। खुदा हाफिज।